स्वागत है टीएनजी रिव्यू चैनल पे। मेरा नाम है निताशा सिंह और आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूं हमारा कंप्लीट ऑडियो टेस्ट Xiaomi के 11i हाइपरचार्ज का। इस वीडियो में हम चेक करेंगे कि Xiaomi के अंदर हमें ऑडियो क्वालिटी कैसी मिलती है, मतलब अलग अलग लेवल पे अलग अलग टाइप से हम इस डिवाइस के अंदर टेस्टिंग करने वाले हैं। जैसे कि सबसे पहले हम चेक करेंगे कि डिवाइस के अंदर जो हमें स्पीकर मिलता है नीचे की साइड, उसमें आपको कैसी साउंड मिलती है। उसके बाद ईयरपीस की साउंड आपको कैसी मिलती है, मतलब मीटर में चेक करेंगे रीडिंग को कि एक्चुअल में रीडिंग हमारी कितनी निकल के आती है, दोनों चीजों की। उसके बाद हम चेक करेंगे कि डिवाइस के साथ अगर आप ईयरफोन्स कनेक्ट करते हैं तो उसमें आपको साउंड कैसी मिल जाती है। उसके बाद हम देखेंगे कि हेडफोन्स कनेक्ट करने में साउंड कैसी मिलती है, ब्लूटूथ कनेक्ट करने में, ब्लूटूथ ईयरफोन्स को अगर कनेक्ट करते हैं तो आपको साउंड कैसी मिलती है, कनेक्टिविटी कैसे मिलती है और उसके बाद स्पीकर के साथ आपको कैसी साउंड मिलती है। तो सारी चीजों से यहाँ पे आपको क्लियर हो जाएगा कि डिवाइस का ऑडियो आउटपुट हमारा कैसा निकल के आता है ओवरऑल। वैसे अगर आपको डिवाइस की बाकी की टेस्टिंग देखनी हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको सारे वीडियोस के लिंक मिल जाएंगे और साथ ही आप इस डिवाइस का कंप्लीट डिटेल्ड रिव्यू भी देख सकते हैं, वो आपको द न्यूट्रिगल चैनल पे मिल जाएगा। अब फटाफट से करते हैं हम टेस्टिंग को स्टार्ट और सबसे पहले चेक कर लेते हैं कि डिवाइस की जो हमारी ईयरपीस है इसमें आपको साउंड कैसी मिलती है। तो यहाँ पे मैंने डिवाइस के अंदर कॉल कनेक्ट कर दी है और वैसे आपको बता दूं कि आपको इस डिवाइस में 5G सपोर्ट मिल जाता है। तो यहां पे आप देख सकते हैं टेस्टिंग में हाईएस्ट रीडिंग जो आई है हमारी वो आई है 93 की, मतलब आपको डिवाइस के अंदर यहाँ पे काफी लाउड साउंड मिल रही है। अगर आपके पीछे बहुत ज्यादा शोर हो तो भी आपको आवाज में कोई दिक्कत नहीं आएगी, आप आराम से ईयरपीस के थ्रू फोन पे आराम से बात कर सकते हैं, सुन सकते हैं, क्योंकि एवरेज से बहुत ही ऊपर रीडिंग आई है। एवरेज हमारी जो होती है वो 68-70 होती है और यहाँ पे 93 आई है। मतलब अभी तक जितने भी डिवाइसेस को मैंने टेस्ट किया है उनमें से हाईएस्ट रीडिंग इसी डिवाइस की मैंने अभी तक देखी है। तो ईयरपीस की साउंड तो हमारी कमाल की हो गई और प्रॉक्सिमिटी सेंसर भी डिवाइस का हमारा काफी अच्छे से वर्क करता है। इसके साथ वैसे नेटवर्क स्ट्रेंथ में एक चीज का बिल्कुल ध्यान रखें, जैसे कि मैं बेसमेंट में डिवाइस को अगर लेके जाऊं तो वहां पे हमारे सिग्नल्स थोड़े से वीक हो जाते हैं, मतलब थोड़ी थोड़ी आपकी आवाज कटती है। बेसमेंट में इतनी अच्छी आपको सिग्नल स्ट्रेंथ यहाँ पे देखने को नहीं मिलती है। वैसे नॉर्मली आप अगर कहीं पे बाहर हैं, जैसे मैं एनसीआर रीजन में रहती हूँ, तो वहां कोई मुझे दिक्कत देखने को नहीं मिली। इसके साथ आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं हम अपने नीचे के स्पीकर के बारे में। जो हमारा नीचे वाला स्पीकर है, वैसे आपको 2 स्पीकर्स मिलते हैं। नीचे के स्पीकर की अगर मैं यहाँ पे टेस्टिंग करके देखूं कि हमारी रीडिंग कितनी आती है, तो यहाँ पे हम करते हैं एक टेस्ट रन। सारी टेस्टिंग के लिए मैं इसी स्टैंडर्ड म्यूजिक को यूज करूंगी और आप देख सकते हैं कि हमारी जो हाईएस्ट रीडिंग आई है वो है 107, मतलब आपको एवरेज से काफी ऊपर साउंड यहाँ पे मिल जाती है। मतलब मैं तो एक्चुअल में जब भी अपने किसी भी डिवाइस को यूज करती हूँ तो साइड पे रख देती हूँ उसमें मूवी चला के, तो उसमें अगर आप यूज करते हैं इस डिवाइस को तो आपको अच्छा साउंड एक्सपीरियंस यहाँ पे मिलेगा। अब आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं कि आपको इस डिवाइस के साथ ईयरफोन्स में कैसी साउंड मिलेगी। उसके लिए मैं आपको क्लियर कर दूं, सबसे पहले डिवाइस के अंदर आपको 3.5 mm हेडफोन जैक तो मिलता है, लेकिन बॉक्स के अंदर आपको यहाँ पे कोई ईयरफोन्स नहीं मिलते। बहुत ही रेयर हमारे यहाँ पे आज की डेट पे ब्रांड्स हैं जो आपको ईयरफोन्स प्रोवाइड करते हैं, Xiaomi आपको नहीं प्रोवाइड करता। तो यहाँ पे मैंने स्टैंडर्ड रखे हुए हैं मेरे ईयरफोन्स, इनके साथ मैं आपको टेस्ट करके बताऊंगी कि मुझे साउंड कैसी मिलती है। 3 लेवल पे हम टेस्ट करेंगे, सेम वो जो मैंने अभी म्यूजिक लिया था उसी को टेस्ट करेंगे और 3 लेवल पे 50%, 75% और 100%। तो फटाफट से मैं इसको करती हूँ कनेक्ट और चेक करके आपको बताती हूँ। इसके अंदर जो हमारा हेडफोन जैक है वैसे ऊपर की साइड लगता है, मैं प्रेफर करती हूँ कि नीचे की साइड हो। कई लोगों को मैटर नहीं करता, बट मेरी यूजेज में मेरे को जनरली ऐसा लगता है कि नीचे की साइड से हेडफोन जैक मिलना चाहिए। सो 50% से पहले मैंने कर दिया है यहाँ पे म्यूजिक को स्टार्ट। 50% पे तो कमाल की आ रही है, 75% करके बताती हूँ मैं आपको। अब 100% किया है मैंने और बहुत ही लाउड हो गया है। मतलब ईयरफोन्स के साथ अगर आप इस डिवाइस के अंदर म्यूजिक सुनते हैं तो आपको बहुत ही मजेदार वाली साउंड मिलेगी। 50% पे भी आपको बाहर का जो शोर है, अगर हल्का फुल्का शोर हो तो सुनाई नहीं देगा, अच्छा म्यूजिक सुनाई देगा एकदम क्लियर वाला। और 75 पे तो जो लोग मतलब अच्छे से म्यूजिक एंजॉय करते हैं उनको कमाल का लगेगा। 100% पे आपको बाहर की आवाज बिल्कुल कैंसिल आउट सी फीलिंग होगी, मतलब इतना तेज म्यूजिक सुनने को मिल रहा है। तो 100% पे इसके साथ तो कमाल का म्यूजिक मिल रहा है। यहाँ पे ईयरफोन्स के साथ तो बहुत ही मजा आया। अब हम ट्राई कर लेते हैं यहाँ पे मेरे हेडफोन्स के साथ। ये भी मैंने स्टैंडर्ड कर दिए हैं हेडफोन्स, सारी चीजें स्टैंडर्ड करी हुई हैं ताकि फोन जो मैं अलग अलग टेस्ट करती हूँ आपके लिए उसमें आपको पता चल पाए कि क्या डिफरेंस आ रहा है, क्या चेंज आ रहा है। और ये जो स्पेशल टेस्टिंग मैं आपको लाती हूँ ये कैसी लगती है कमेंट करके जरूर बताइएगा। अब मैं इसको करती हूँ कनेक्ट फटाफट से और मैं आपको बताती हूँ तीनों लेवल पे साउंड में क्या डिफरेंस सुनने को मुझे मिला। सो 50% से मैंने स्टार्ट किया है। इसमें 50% पे थोड़ी कम आवाज है, दबी दबी सी आवाज आप इसको कह सकते हैं।
75% पे ओके कह सकती हूँ मैं इसको, बहुत मजा मुझे नहीं आ रहा, बाहर का शोर सुनाई दे जाएगा, इतना मजा नहीं आ रहा। 100% पे भी अगर मैं बात करूं तो इतना मजा नहीं आएगा आपको, ओके ओके सा म्यूजिक लगेगा। मतलब ईयरफोन्स के अंदर तो क्वालिटी बहुत ही कमाल का लग रही थी, इसके अंदर मैं ओके ही कहूंगी, मतलब एवरेज ही कहूंगी, मैं गुड की तरफ भी नहीं कहूंगी, क्योंकि 100% पे भी अगर पीछे ज्यादा शोर हो तो आपको सुनाई दे जाएगा। तो यहाँ मजा नहीं आया। आगे बढ़ते हैं, आगे मैं आपको बताती हूँ। अब हम ट्राई कर लेते हैं ब्लूटूथ ईयरफोन्स को। बस ईयरफोन्स को मैं करती हूँ यहाँ पे ऑन, सो 50% वॉल्यूम से इसको भी ट्राई कर लेते हैं। हाँ, इसमें हमारी ठीक आ रही है 50% पे आवाज, साउंड क्लियर है, बढ़िया म्यूजिक सुनने को मिल रहा है। 75% पे थोड़ा सा बड़ा है, बहुत ज्यादा नहीं हुआ। 100% करके देखते हैं। 100% पे भी इसमें भी हमें 100% पे बहुत ही तेज, बहुत ही लाउड म्यूजिक मिल रहा है, मतलब मजेदार वाला। तो आप ब्लूटूथ ईयरफोन्स के साथ भी इसको बहुत अच्छे से एंजॉय करेंगे। अब मैं आपको बताती हूँ कि ब्लूटूथ कनेक्टिविटी हमें कैसे मिलती है। तो ब्लूटूथ कनेक्टिविटी हम चेक कर लेते हैं। इसके लिए मैं इसके अंदर म्यूजिक लगाऊंगी, इसको दूसरी जगह पे रख के आती हूँ थोड़ी दूर पे, और आपको बताती हूँ कि साउंड हमें कैसी मिल रही है। सो यहाँ पे मैंने चेक कर लिया, और मैं आपको बताऊं तो डिवाइस के अंदर ब्लूटूथ कनेक्टिविटी हमारी इतनी स्ट्रांग नहीं है। मतलब मैं अभी दूसरे रूम तक ही गई हूँ, और वहां पे भी डोर मैंने क्लोज अभी नहीं किया था, लेकिन उसी के अंदर हमारी आवाज जो है वो कटने लग गई। मतलब ब्लूटूथ के अंदर आपको साउंड तो बहुत ही कमाल का मिल रहा है, मतलब बहुत अच्छा वाला, लेकिन कनेक्टिविटी आपको उतनी स्ट्रांग नहीं मिल रही है। दूसरे रूम तक ही जाने पे आपकी कनेक्टिविटी यहाँ पे लूज हो जाएगी। तो सिग्नल स्ट्रेंथ की मैं बात करूँ तो वो बेसमेंट में नहीं काम करती इतनी अच्छी, लेकिन ब्लूटूथ कनेक्टिविटी हमारी दूसरे रूम तक नहीं काम करती। ये दो चीजें तो हो गई हमारी अभी, जिनका आपको ध्यान रखना है अगर आप इस फोन को खरीदते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, और मैं इसको कनेक्ट करती हूँ हमारे बूम बॉक्स के साथ, और आपको बताती हूँ कि स्पीकर के साथ आउटपुट हमारा कैसा आता है। तो सेम म्यूजिक को मैं प्ले करूंगी अब यहाँ पे बूम बॉक्स के अंदर 50, 75 और 100% पे, और देखते हैं कि क्या आता है रिजल्ट। सो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले 50% वॉल्यूम से। इतना मजा नहीं आ रहा, 75% करते हैं। पे भी ओके ओके सही साउंड लगेगी। मतलब अगर आपको हल्का फुल्का म्यूजिक अपने घर पे प्ले करना है तो आप कर सकते हो। पार्टी वाला फन अभी नहीं आया। 100% करके देखते हैं कि पार्टी करनी हो अगर आपको घर में तो मजा आएगा या नहीं। बढ़ाते हैं। आपको फन करना हो तो उसमें तो आपको काफी मजा आएगा। 100% पे 50 और 75% पे उतना लाउड आपको नहीं लगेगा। लेकिन देखा जाए तो इस डिवाइस के साथ जो मैंने स्पीकर कनेक्ट किया उसके अंदर हमें काफी अच्छी साउंड यहाँ पे सुनने को मिल गई। सो गाइस, ये था कंप्लीट ऑडियो टेस्ट हमारे Xiaomi के 11i हाइपरचार्ज का। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है और आपको आगे अपने फेवरेट डिवाइसेस का भी ऐसा टेस्टिंग देखनी है तो फटाफट से करो इस चैनल को सब्सक्राइब। यहाँ पे आपको ऐसी टेस्टिंग मिलती रहेगी।